नमस्कार। ये एक शार्पी लाइट है हाई मैक्स का और इसमें फॉल्ट है। ये मूव तो होता है लेकिन इसमें लाइट नहीं आती है। तो आज इसी को देखेंगे और इसी का फॉल्ट ढूंढेंगे। तो आप देख रहे हैं ये ऑन है और इस पे एरर भी शो हो रहा है। ये इसका बैक साइड है और पावर स्विच के साथ केबल, एसी केबल, और दूसरी साइड में जो DMX के लिए इनपुट आउटपुट होता है वो है। तो इसको खोलते हैं और इसका नुक्स ढूंढने की कोशिश करते हैं। तो इसको मैंने खोल दिया है और ये इसके अंदर के पार्ट्स हैं। पावर केबल के साथ पावर स्विच, ये इनपुट आउटपुट, और ये इसके अंदर जो कार्ड लगे हैं। तो पहले इसको ध्यान से देखेंगे कि दिक्कत कहाँ हो सकती है। तो ये देखिए यहाँ पर ये जला हुआ नज़र आ रहा है और ये एक पावर बोर्ड का कार्ड है। तो इसी में नुक्स लग रहा है। अब बाकी दूसरे कार्ड वगैरह तो सब सही नज़र आ रहे हैं। तो सबसे पहले ध्यान से देखना चाहिए कि कहाँ पर दिक्कत हो सकती है। तो इसमें तो नज़र आ गया है, काफ़ी जला हुआ लग रहा है। तो इसको खोलते हैं। ये इसका कार्ड खोल दिया मैंने और आप देखिए ये इस पे लिखा है इनपुट 220 से 240 वोल्ट AC और आउटपुट 380 वोल्ट। तो ये जो है जला हुआ है, ये इसका इनपुट है जिधर से AC 220 या 230 वोल्ट AC दिया जाता है। और इसमें जो दूसरा सिरा है ये इधर AC वाला है इनपुट, जहाँ से आ रहा है। हालांकि यहीं से उस कार्ड को भी सप्लाई की है। तो ये इस पे एक ग्राउंड है और एक न्यूट्रल और एक लाइन। तो ये इसके अंदर का भाग आप देख रहे हैं, ये बहुत ही खस्ता हालत में है, काफ़ी ख़राब हो गया है। ये इसके फ़िल्टर कंडेंसर हैं और ये पार्ट्स जो इसके जले हुए हैं। तो इसको खोल के देखते हैं कि इसमें कुछ, ये आप इसका देख रहे हैं जो कवर होता है और इस पे जो प्लास्टिक पेपर लगा होता है, ये इसका ग्राउंड, न्यूट्रल और लाइन इनपुट, और इस पे लगने वाले जो पार्ट्स हैं वो जल गए हैं। NTC वगैरह दिखाई दे रहे हैं साफ साफ। तो इस तरह इसके बैक साइड में चलते हैं निचले हिस्से पर कि ये रिपेयर करने लायक तो नहीं है। इसकी जगह ये सीधा ही सप्लाई बोर्ड नया ही डाला जाएगा। हालांकि कोशिश कर सकता हूँ और इसको रिपेयर करने में काफ़ी टाइम लगेगा, तो उसको मैं उतना वीडियो नहीं रिकॉर्ड कर पाऊँगा। लेकिन यह है कि मैं कोशिश करके ओके हो जाएगा तो आपको दिखा दूँगा। आप देख रहे हैं कितने जले हुए हैं। इसके प्रिंट भी जल गए हैं, बोर्ड भी जल गए हैं, कुछ रेजिस्टेंस, डायोड सब जले हुए हैं। तो ये मैंने काफ़ी टाइम लगा के इसको रिपेयर कर दिया है और ये AC पे 2 तार लगा दिया है। आप देख सकते हैं इस पे 100K की रेजिस्टेंस भी लगा दिया है जो जली थी। और इसके NTC के जो ये लेग्स जले थे वो मैं फिर से जोड़ के लगा दिया हूँ और डायोड भी बदल दिया है। और इसका जो कॉयल है इसकी सिरे को फिर से लगा दिया है। तो इसको मल्टीमीटर से चेक करते हैं इसका बोल्ट कि अब ये 380 वोल्ट निकालता है कि नहीं। ये इसके फ़िल्टर कंडेंसर है दोस्तों, ये DC निकालता है 380 वोल्ट। और आप देख रहे हैं इसको ठीक करने के बाद इस पे एल्फी लगा दिया है और ये इसका प्लस है 380 वोल्ट का और ये माइनस है।
और प्लस वाले की तार मल्टीमीटर के प्लस प्रोब से जोड़ा है और नेगेटिव वाले को इसके ब्लैक प्रोब से जोड़ा है और इसको 600 वोल्ट की रेंज में डीसी में सेट किया है। आप इस पे देख सकते हैं लिखा है 380 वोल्ट यहाँ पर। तो इतना वोल्ट लगभग आना चाहिए तब जाके ये कार्ड चलेगा। तो ये सीरीज में मैंने इसको लगाया है 200 वाट के बल्ब से, सीरीज में ही लगा के चेक करना चाहिए। तो पावर ऑन करते हैं, देखते हैं। तो आप देख रहे हैं 376 वोल्ट ये बता रहा है। 380 वोल्ट की जगह 376 इतना चल जाएगा और ये कार्ड चल गया है, मतलब सप्लाई बोर्ड ऑन हो गया है। तो इसको टेस्ट करते हैं लगा के शार्पी में। तो इसको मैंने फिट कर दिया है शार्पी में और इसके कवर वगैरह लगा के हीट सिंक सब लगा के इसका ये आउटपुट है, आउट जो बोल्ट आउट होता है 380 वोल्ट, इसको कार्ड पे लगा दिया है जिस कार्ड को 380 वोल्ट देना होता है। तो अब चल जाओ महाराज। और थोड़ा हिल रहा है लेकिन देखते हैं। तो ये अभी चल गया। तो इस तरह ये हो गया। हालांकि इसकी जगह नया सप्लाई बोर्ड लगाना ही बेहतर होता है, लेकिन ये ऑन हो गया है। और इसका डिस्प्ले भी आप देखिए DMX 512 मोड में है। हालांकि इसको ऑटो मोड में सेलेक्ट किया है मैंने। जो बूब हो रहा है ऊपर देख सकते हैं आप, और लाइट भी दे रहा है। तो दोस्तों ये शार्पी था और IMAX कंपनी का। तो इसको ठीक कर दिया है, अब इसको फिट कर देते हैं। तो आजकल तो स्टैंड वगैरह की शार्पी लाइट ज़्यादा मशहूर हैं, 10R 7R। और ये आपको पता ही है जोड़े में ही आते हैं ज़्यादातर। तो 47 से 48 हज़ार रुपये के जोड़े आते हैं और इसमें ठीक ठाक रिपेयर का पैसा मिल जाता है। तो इसके जो कार्ड वगैरह हैं ये थोड़ा मुश्किल से मिलते हैं, लेकिन मिल जाते हैं। और अगर रिपेयर होने लायक होते हैं तो रिपेयर भी हो जाते हैं। तो दोस्तों लाइक करना ना भूलें। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।